हिंदी दिवस हमारा प्यार, माता का है इसमें दुलार। मीठे मीठे इसके बोल, इसकी महिमा है अपरंपार। भारत माता के कण कण में जैसे वंशी बजती है, स्वर और व्यंजनों से मिल हिंदी भाषा घड़ती है। बोले तो जल जाए दीप, दूर भगाती अंधकार। मीठे मीठे इसके बोल, इसकी महिमा है अपरंपार। सूर कबीर तुलसी के है अद्भुत इसमें समन्वय, मीरा और रसखान की है अद्भुत इसमें कृष्ण प्रणय। राम की मर्यादा है इसमें जोड़े हृदय के अंतर तार। मीठे मीठे इसके बोल, इसकी महिमा है अपरंपार। भारत माता की है जयकार, मीठे मीठे इसके बोल, इसकी महिमा है अपरंपार। हिंदी भाषा हमारा प्यार, माता का है दुलार। मीठे मीठे इसके बोल, इसकी महिमा है अपरंपार। जी हाँ, आप सबने सही समझा, आज 14 सितंबर हिंदी दिवस है। भारत में सैकड़ों बोलियाँ और भाषाएँ हैं, इसमें हिंदी का स्थान अद्वितीय है। हिंदी ने न केवल सभी लोगों को एक सूत्र में पिरोया है, बल्कि आज़ादी की लड़ाई से लेकर आज तक जनसंपर्क की भाषा है। आज दुनिया में सबसे ज़्यादा बोली जाने वाली चौथी भाषा के रूप में हिंदी को स्थान मिला है। हिंदी के और प्रचार प्रसार के लिए 14 सितंबर हिंदी दिवस के रूप में मनाया जाता है। हिंदी बहुत ही समृद्ध भाषा है, इसने सभी भाषाओं के शब्द को अपनाया तो कुछ दूसरी भाषाओं को दिया भी है। इंग्लिश के कई वर्ड्स हिंदी के योगदान है, विश्वास नहीं होता तो देखिए। खाकी, कर्मा, मैं जो शब्द आपके लिए लेकर आया हूँ वो है बरामदा, जिसे अंग्रेजी में वेरांदा कहते हैं। जंगल, चटनी, गुजू, लूट। अगला शब्द जो हिंदी से अंग्रेजी में लिया गया है वो है पैजामा, जिसे हम अंग्रेजी में पायजामा कहते हैं। लालटेन, लैंटर्न, पंडित, योगा, जय हो। अब मैं हमारे प्रधानाचार्य श्रीमती सुजादा मैनन से अनुरोध करती हूँ कि वे हिंदी दिवस पर अपने विचार हमारे साथ बांटे। नमस्ते। हिंदी का इतिहास लगभग 1000 वर्ष पुराना है और भारत में 1949 से हर साल 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। एक देश की असली पहचान उसकी भाषा और संस्कृति होती है। देश का मान सम्मान और गौरव उसकी भाषा है। देश के प्रति सम्मान और मूल संस्कृति की याद दिलाने के लिए हिंदी दिवस का आयोजन किया जाता है। हिंदी एक ऐसी भाषा है जिसे दुनिया भर में समझने, बोलने और चाहने वाले लोग बहुत बड़ी संख्या में मौजूद हैं। चलिए हम भी अपने राष्ट्र का सम्मान राष्ट्रभाषा हिंदी के प्रचलन और वार्तालाप करके देश का मान रखें। हिंदी पढ़ना और पढ़ाना हमारा कर्तव्य है। विश्व हिंदी दिवस पर सबको मेरी हार्दिक शुभकामनाएं। हेलो दोस्तों, हिंदी दिवस के अवसर पर हम आपस में पहले पूछते हैं। मैं पहले पूछूं, करता दुनिया भर का सैर, नहीं रखता धरती पर पैर, रात में जागता दिन में सोता, बोलो बोलो मैं हूँ कौन? रात में जागता दिन में सोता, इसका उत्तर तो उल्लू होगा। नहीं, गलत जवाब, चांद। अगला पहेली मैं पूछती हूँ। मैं हूँ हलवाई, बनाता हूँ एक ऐसी मिठाई जिसमें फल फूल होता है, सोचो सोचो कैसी मिठाई? गुलाब जामुन, वो तो मेरा पसंदीदा मिठाई है। हाँ, सही जवाब, गुलाब जामुन। सवाल मैं पूछूंगा, नाक पर बैठती कान गिनती तुम्हें पढ़ाऊं? टीचर? नहीं, उसका उत्तर ऐनक है। पैर ना हो पर चलती रहती,
दोनों हाथों से पोंछती रहती, क्या है इसका उत्तर? इसका उत्तर घड़ी है। अब अगला सवाल मैं पूछता हूँ। भाषा है मेरा नाम उल्टा सीधा एक समय, इस भाषा का नाम है? मैं जानती हूँ, मलयालम। हाँ सही जवाब। गोल हो पर गेंद नहीं, लाल हो पर सेब नहीं, जो भी मुझको खाते मेरी गंध सदा फैलाते। टमाटर? नहीं, टमाटर नहीं, इसका उत्तर प्याज है ना? हाँ। पहेली के बाद अब क्या, बैठे बैठे क्या करे, करना है कुछ काम, शुरू करे अंताक्षरी, लेकर प्रभु का नाम। माँ माँ मन साथियो, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियो, कर चले हम फिदा जानो तन साथियो, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियो। या यत्न कर निकाल लो, यत्न भर निकाल लो, वीर तुम बड़े चलो, वीर तुम बड़े चलो। ला लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। हमारे देश की सबसे बड़ी विशेषता है विविधता में एकता। इस गुण को बनाए रखने में हिंदी भाषा का महत्वपूर्ण योगदान है। आइए भारत के जीवन मूल्यों, सभ्यता एवं संस्कृति को प्रदर्शित करने वाली मनोहर नृत्य का आनंद लेते हैं। मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर
बने हमारा। सुर की नदियां हरद जाते बह के सागर में मिले, बादलों का रूप लेकर बरसे हल्के हल्के मिले। सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा, मिले सुर मेरा तुम्हारा। चांद तरज थई म्यान तरज इकवट बनिए सांद तरज। मिलके बने एक नवा सुरताल, मिले सुर मेरा तुम्हारा तो सुर बने हमारा। मुझो सुर तुझे सा प्यारा मिले जदे, गीत असा जो मधुर तरानो बने तदे। सुर का दरिया बहके सागर में मिले, बदला दा रूप लेके बरसन होले होले। இசைந்தா நம் இருவரும் சுரமும் நமதாகும், திசை வேறானாலும் ஆழி சேர் ஆறுகள் முகிலாய் மழையாய் பொழிவது போல் இசை நம் இசை. ನನ್ನದನಿಗೆ ನಿನ್ನ ದನಿಯ ತೀರಿದಂತೆ ನಮ್ಮ ದನಿಯ, ನಾ ಸ್ವರಮು ನೀ ಸ್ವರಮು ಸಂಗಮ ಮೈ ಮನ ಸ್ವರಂಗ ಅವತರಿಂಚಿ, ಎಂದೇ ಸ್ವರವೂ ನಿಂಗಳೂಡೆ ಸ್ವರವೂ ಒತ್ತು ಚೇರ್ನು ನಮ್ಮೂಡೆ ಸ್ವರಮಾಯಿ. সুর মোদের সুর সৃষ্টি করু কই কসুর, তোমার সুর মোদের সুর সৃষ্টি করু কই কসুর, সৃষ্টি મળે સુર જો તારો મારો બને આપણો સુર નિરાળો, માછા તુમ ચા જુડતા તારા મધુર સુરાંચા બરસતી ધારા,